गाइस हमारे पास ये HD डायमंड का वो आ रखा है स्पीकर, डुअल टावर स्पीकर। इसको चूहे ने बहुत गंदी तरीके से खा रखा है। और ये देखो गाइस, मतलब सारी तारें टूटी पड़ी है, इसे हम रिपेयर करके दिखाएंगे इस वीडियो के अंदर। तो गाइस हमने ये आगे से पूरा खोल लिया है, इसके अंदर साउंड नहीं आ रहा था और इसके अंदर मतलब ट्रांसफार्मर की सारी वायरें कटी हुई थी, मैंने सारी वायरें जोड़ दी हैं इसकी। जोड़ने के बाद अब चेक करने वाले हैं हम इसकी, कि इसके अंदर अभी भी साउंड नहीं आ रहा है। लेकिन गाइस हम चेक करेंगे इसके अंदर कहाँ दिक्कत आ रही है। देखो गाइस मैंने ये भी खोल दिया आगे से, ये भी खोल दिया है मैंने, और यहाँ सब कुछ ठीक है। पर जब भी हमारी इसके अंदर वॉइस नहीं आ रही, तो कैसे वॉइस लेकर आया वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊँगा। ये देख सकते हो आप, ये चालू हो रखा है लेकिन इसके अंदर कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। ब्लूटूथ कनेक्ट करने के बाद भी इसके अंदर नॉइज़ नहीं आ रही, बहुत कम आवाज़ आ रही है, एकदम धीरे धीरे। तो इसके अंदर हम दिखाने वाले इसके अंदर फॉल्ट कहाँ आता है। तो गाइस मैंने ये पूरा का पूरा बोर्ड खोल दिया है, और इसके जो इनपुट के वायर जो होते हैं ना, वो यहाँ पर होते हैं। ये इनपुट के वायर इसके यहाँ पर है, ये भी आगे बेस ट्रैवल से होकर आ रहे हैं। और बाकी ट्रांसफार्मर वगैरह की वायर है जो भी इसमें लगी नहीं है, लगानी पड़ेगी, मेरे को मैंने निकाल रखी थी। तो गाइस इसके ये जो नट हैं ये तो गंदी तरीके से ख़राब हो चुके हैं, तो ये खुल नहीं रहे हैं। तो इसे हम हीट सिंक तो हम निकाल नहीं सकते बाहर, तो इसलिए हम क्या करेंगे, ये वाले पेज खोलेंगे और ये वाले पेज खोलने के बाद इसकी PCB निकाल करके हम देखेंगे इसके अंदर क्या फॉल्ट आ रखा है। ये इनपुट क्यों नहीं ले रहा है। और इनपुट चेक करने के लिए गाइस आपको पहले ब्लूटूथ चेक करना पड़ता है, ब्लूटूथ के बाद आपको ये चेक करने पड़ते हैं प्रीएम्प के बाद आपको फिर आपको बोर्ड चेक करना पड़ता है। हमारी प्रीएम्प तक तो यहाँ वोल्टेज भी सही है, इनपुट भी सही आ रही है गाइस, लेकिन यहाँ पर आते ही वोल्टेज यहाँ नहीं आ पा रही है। तो चेक करेंगे गाइस यहाँ क्या मसला है। तो गाइस अब मैंने इसे कर दिया रिपेयर। इसके अंदर है ना, जो इनपुट वाले जो सेक्शन थे ना, उसके ट्रांजिस्टर जो थे ना, वो मतलब गल चुके थे, तो मैंने उन्हें चेंज कर दिया। और मैं इसके बाद दिखाना चाहता हूँ कि अब इसके अंदर साउंड आ रहा है नहीं आ रहा। Welcome to HD Diamond. इसके अंदर अब साउंड आ चुका है, बस इसके पर्दे जो हैं थोड़े से यहाँ से फटे हुए हैं, पर मैं इसका साउंड सुनाऊंगा। देखो ये भी फटा हुआ है यहाँ से, तो मैं इसका अभी साउंड सुनाता हूँ आप लोगों को।